आज की वीडियो में हम आपको मटर के क्रॉप्स दिखाने वाले हैं। दोस्तों, हमारे इलाके में 3 दिन से हवा का तूफान चल रहा था। हवा का तूफान टहलने के बाद यानी उनके रुकने के बाद हम एक बार फिर आपके साथ हाजिर है। आज की वीडियो में हम आपको मटर के क्रॉप्स दिखाएंगे। पीछे मेरे एक दोस्त आपको नज़र आ रहे हैं, वो मटर को यूरिया लगा रहे। आगे हम आपको बताते हैं कि वीडियो में हम मटर के साथ क्या करते हैं, पानी कैसे लगाते हैं, सारा काम जो है, इनसे घास कैसे निकालते हैं, ये सारी चीज़ें हम आपको इसी वीडियो में दिखाते हैं। दोस्तों, हमारे इलाके में 3 दिन से हवा का बड़ा तूफान आया हुआ था, जिसने दरख्तों को, छोटे छोटे क्रॉप्स को काफ़ी नुकसान दिया। जिनके दरख्त पर फ्रूट्स लगे हुए थे, वो सारे फ्रूट्स गिर गए। जिसने क्रॉप्स लगाए थे, चाहे गंदम लगाए थे, चाहे जिसने मटर लगाए थे, तो इस हवा ने इन मटर को नुकसान दिया। दोस्तों, आपको वीडियो में नज़र आ रहे हैं, मटर जो है तरोताज़ा नहीं लग रहे हैं। ये हवा का तूफान की वजह से है। आज हम क्या करने वाले हैं, मटर को थोड़ा यूरिया देंगे, यानी ताकत देंगे। दूसरी तरफ जो है, हम लोग इसको पानी भी लगाएंगे ताकि दोबारा तरोताज़ा हो जाए। सामने आपको मेरा दोस्त नज़र आ रहे हैं, वो मटर को यूरिया लगा रहे हैं। इसी तरह जितना भी यूरिया आपको नज़र आ रहे हैं, इन तमाम यूरिया पर मटर लगे हुए हैं। इनकी बहुत सारी वीडियोस हमने आपको दिखाई हैं। इसी तरह जैसे मटर में फ्लावरिंग होगी, मटर लगेगी, हर चीज़ हम आपको अपडेट करते रहेंगे। यहाँ पर मैं आपके साथ बात मेंशन करना चाहता हूँ, जितने भी क्रॉप्स आपको नज़र आ रहे, सब के सब को हम यूरिया लगाएंगे। फिर इसके बाद हम इसको पानी भी लगाएंगे। फिर 2 दिन बाद या 5 दिन बाद जब हम वापस अपने मटर में आएंगे, तो आप देखेंगे कि मटर तरोताज़ा हो जाएंगे। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं, मटर के नीचे जो पत्ते हैं वो बिल्कुल पीले हो गए। पीले होने की वजूहत यही है कि उनको पानी की ज़रूरत है। हवा ऐसी चीज़ है, जहाँ पर पड़ती है तो ज़मीन के सतह पर पानी को ख़त्म कर देती हैं। ये मटर है। मटर को जब हमने पानी लगाया, तब हवा स्टार्ट हो गई। हवा चलने की वजह से ये जो मटर आपको नज़र आ रहे दोस्तों, ये सारे पीले पड़ गए, यानी खुश्क हो गए। ये पानी को तरस रहे हैं। 3 दिन से जब हवा चल रही है, तो मटर की ग्रोथ जो है वो भी रुक गई है। अभी अल्हम्दुलिल्लाह हवा जो है टहल गई है। हवा की टहलने से यहाँ पर धूप निकल आएगी। धूप निकलते ही मटर वापस तरोताज़ा हो जाएंगे। दोस्तों, पानी लगाने के बाद फिर हम क्या करेंगे, इससे घास भी निकालेंगे। ये एक्स्ट्रा घास आपको नज़र आ रहे हैं, ये घास क्या करते हैं, ज़मीन से जितने भी मिनरल्स होते हैं उनको जज़ब करते हैं। मटर के लिए कोई भी मिनरल्स नहीं रह जाते हैं। पानी लगने के बाद हम वापस आएंगे, इन मटर से छोटे छोटे जितने भी घास निकले हुए सारे घास को निकालेंगे। दोस्तों, ये मटर हमने 5 फरवरी 2025 को लगाए थे। अभी कम से कम इसके 2 महीने हो चुके हैं। इंशाल्लाह इसके बाद थोड़े अरसे बाद, यानी 15 दिन बाद या 3 हफ्ते के बाद इसमें फ्लावरिंग हो जाएगी। फ्लावरिंग होने के बाद फिर इसमें छोटे छोटे मटर लग जाएंगे। यहाँ पर आपको छोटा सा नाला नज़र आ रहा है। इस नाले में पानी आते हैं। आहिस्ता आहिस्ता इन तमाम मटर को इसी तरह पानी लगाया जाता है। दोस्तों, अभी हम पानी का इंतज़ार कर रहे हैं। अभी थोड़ी देर बाद पानी पहुँच जाएंगी। देखते हैं दोस्तों, देख सकते हैं पानी आहिस्ता आहिस्ता आ रही है। सुबह का वक्त है, सुबह सवेरे हैं। यहाँ पर सर्दी पड़ी है, सर्दी भी है। हमने चादर ओढ़े हैं और यहाँ पर पानी भी लगा रहे हैं। मटर को पानी की ज़रूरत है। दोस्तों, आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं आपको आज की वीडियो कैसे लगी, हमारे मटर कैसे लगे। हमने हवा के तूफ़ान के बारे में, यूरिया के बारे में, मटर के बारे में, हर चीज़ के बारे में हमने आपको अपडेट किया। तो आपको हमारी वीडियो कैसे लगी, आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। दोस्तों, बस अल्हम्दुलिल्लाह पानी भी पहुंच गया। अभी मैं इजाज़त चाहता हूं, इसके बाद मुझे मटर पर पानी लगाना है। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।